सो दोस्तों आज का व्लॉग कुछ ऐसा था कि हमारा स्कूटी खराब हो चुका था तो हम उसका सर्विसिंग कराने तो अब जाने लगे, जो कि आप देख सकते हो। रास्ते में कुछ सिनेमैटिक शॉट लेते हुए मैं भी जाने लगा और ये हूँ मैं, जो कि आप देख सकते हो। रास्ते में आप कुछ छोटे बड़े सिनेमैटिक वीडियो देख सकते हो। रिपेयर सेंटर पहुंचने के बाद भैया इसका टायर खोलने लगे, जो कि आप देख सकते हो। इसका स्क्रू ज्यादा टाइट होने के कारण ये नहीं खुल पाया। फिर भैया स्कूटी का गार्ड खोलकर स्कूटी के हैंडल में ढांचक आ गई थी, उसको बनाने लगे। फिर वो टायर को खोलकर उसमें ग्रीसिंग करने लगे, जो कि आप देख सकते हो। सो दोस्तों ये मिनी ब्लॉग पसंद आया हो तो शॉर्ट्स को लाइक करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय।